नमस्कार दोस्तों, हेल्थ हीलिंग एंड होम्योपैथी के इस नए वीडियो में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। मैं डॉक्टर एसपी दे, कंसल्टेंट होम्योपैथिक फिजिशियन एंड न्यूट्रिशनिस्ट, आप लोगों से आज डिस्कस करूंगा बेस्ट कफ सिरप अवेलेबल इन मार्केट इन होम्योपैथी। क्योंकि कफ और खांसी जो होता है, अभी वो सीज़न चल रहा है, विंटर का मिड है और एंड भी है, कहीं कहीं तो विंटर और समर का मिक्सचर भी हो गया है हम लोगों के देश में। और जो कारण है कोविड का, इसके लिए भी खांसी बहुत हो रहा है, खास करके ओमिक्रॉन जो वेरिएंट है उसके लिए तो बहुत ही खांसी हो रहा है। ऐसे भी सर्दी खांसी में कफ सिरप एक डिपेंडेबल मेडिसिन है और एलोपैथिक कफ सिरप अगर आप लेते हैं तो उसमें डिजीनेस आ जाता है, लेथर्जी आ जाता है, वीकनेस आ जाता है। क्योंकि मैक्सिमम जो कफ सिरप्स एलोपैथी में बनते हैं वो एंटी एलर्जिक मटेरियल से बनते हैं और एंटी एलर्जिक मेडिसिन सेंट्रल नर्वस सिस्टम को डिप्रेस्ड कर देता है। इससे क्या हो जाता है, कफ सिरप के बाद नींद आना, डिजीनेस आना, लेथर्जिटिक वीकनेस आना, मूड डिसऑर्डर बनना, ये सब हो जाता है। गैस्ट्रिक भी प्रॉब्लम होता है। होम्योपैथी कुछ 4 कफ सिरप के बारे में मैं आप लोगों से आज बात करूंगा, जिसका कोई लगभग साइड इफेक्ट नहीं है। बच्चे से लेकर बूढ़े तक हर कोई ले सकते हैं। कब कब कौन कौन सा लेना है और बेस्ट कफ सिरप कौन सा अवेलेबल है मार्केट में, उसके लिए हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डॉक्टर विल्मर स्वाबे इंडिया WSI का 2 कफ सिरप मार्केट में अवेलेबल है। एक है अल्फ़ा कप, अभी जो मेरे हाथ में है अल्फ़ा कप, ये इसका पिक्चर मैं लगा दूंगा। अल्फ़ा कप का जो एक्शन हमने देखा है, कोई भी कफ हो आप बेझिझक यूज़ कर सकते हैं। खास करके अगर एक्सपेक्टोरेशन वाला आपको चाहिए तो आप ज़रूर यूज़ कीजिए। इसका कॉम्पोजिशन में ल्यूमेक्स, जस्टिशिया, इपिकाक, स्पॉन्जिया स्टिक्टा, एंटीमटार्ट, कोक्कस, कैक्टाई, ड्रोसेरा, बेल्साम टोलू, सेनेगा मादर टिंचर, और सेनेगा मादर टिंचर खास करके 3% और बेल्साम टोलू 3% रहने से मादर टिंचर, ये जो पर्टिकुलर अल्फ़ा कफ जो कफ सिरप है, ये एक्सपेक्टोरेशन जो कफ छाती में बन जाता है, इसको बाहर निकलने में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। 2 चम्मच गर्म पानी में 2 चम्मच सिरप मिला के दिन में 4 बार अगर आप पीते हैं, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। खास करके अभी का जो कोविड निमोनिया या ओमिक्रॉन वेरिएंट का जो कफ अगर आपके बॉडी में जम जाता है लंग्स में, तो उसको निकाल देता है। खास करके जो क्रॉनिक एम्फाइसीमा, क्रॉनिक जो लंग डिसऑर्डर के COPD के पेशेंट्स हैं, हर घर में लगभग एजेड आदमी रहते हैं। स्मोकर्स जो कफ होता है उसका एडवांस स्टेज में भी एम्फाइसीमा हो जाता है। लंग का जो कैपेसिटी है, जो एल्वियोलाई का, वो एक्सपेंड कर जाता है, इलास्टिसिटी लॉस हो जाता है। तब कफ निकालने में उन लोगों को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो आप अल्फ़ा कफ जो है SBL का, आप जो झिझक दिन में 4 बार यूज़ कर सकते हैं। शुगर बेस थोड़ा सा है, उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसमें खाने के बाद, ये मेडिसिन कंटिन्यू करने के बाद शुगर बढ़ जाता है, ऐसा कोई एविडेंस भी हम लोगों ने नहीं देखा है। इसके बाद आता है डॉक्टर विल्मर स्वाबे इंडिया का WSI का और एक खांसी का सिरप टूसिस्टिन। ये टूसिस्टिन जो होता है, ये अगर आपका एक्यूट ड्राई इरिटेटिंग सूखी खांसी है, इसमें बहुत ही ज़्यादा है काम करता है। ब्रायोनिया एल्बा, ड्रोसेरा रोटर्निफोलियम, यूकैलिप्टस, इपिकाक, एंटीम साल्प है। इसमें कॉम्पोजिशन एकदम ही अलग है जो अल्फ़ा कफ है उससे, लेकिन ये सूखी खांसी, इसमें जिंजर ऐड किया, अदरक ऐड किया हुआ है। अगर गले में खराश करके सूखी खांसी आपका ज़्यादा नाइट में या डे में परेशान कर रहा है, सीजनल कोल्ड है या क्रॉनिक प्रॉब्लम में एक्यूट आपका बढ़ गया है खांसी, तो इसमें आपका टूसिस्टिन बहुत ही लाभदायक है। अभी मैं और एक कफ सिरप है, SBL फेमस है, SBL कंपनी का स्टोबाल बोल के, पहले स्टोडाल नाम से आया करता था, अभी स्टोबाल नाम से आता है। ये भी बहुत ही एक्सपेक्टोरेशन एंड ऑल टाइप के खांसी में, अगर आपको उतना समझ नहीं आए कि क्रॉनिक कफ आपका जम गया है, एक्सपेक्टोरेशन जम गया है, कफ निकल नहीं रहा है, ये बीमारी है, वो बीमारी है, अगर आपका कोई सूखी खांसी है, ड्राई खांसी, कोई भी ड्राई हो, वेट हो, ओवरऑल खांसी के लिए स्टोबाल बहुत ही अच्छा वेरिएंट है। स्टोबाल जो कफ सिरप है, इसका शुगर फ्री ब्रांड भी वेरिएशन भी हम लोगों को अवेलेबल है सेम कॉम्पोजिशन में। और स्टोबाल का शुगर फ्री लेने से आपका जो डायबिटिक पेशेंट है वो 100% सेफ रह सकते हैं। और एक फोर्ट्स कंपनी का कफ सिरप है जिसको हम लोग बोलते हैं फिलोकप। ये जो है फिलोकप, ये आपका बहुत ही अच्छा इम्पोर्टेंट एक मेडिसिन है। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है खांसी में, खास करके अगर सांस लेने में आपको थोड़ा सा दिक्कत आ रहा है, जो कोविड के केसेस में बहुत जगह पे हो रहा है,
सांस लेने में थोड़ा सा दिक्कत के साथ खांसी, या एजमाटिक या सीओपीडी के पेशेंट्स जितने भी हैं, या एलर्जिक ब्रोंकाइटिस, एलर्जिक राइनाइटिस, एलर्जिक एजमा का पेशेंट्स है, जिनको जनरली सांस लेने में तकलीफ होने के साथ खांसी आता है, उसके लिए स्पेसिफिकली फिलोकॉप बहुत ही अच्छा काम करता है। इसमें ब्लाटा ओरिएंटालिस है, ब्रायोनिया अल्बा है, इपिकाक है एंड जिंजीबर है। गले में खराश होने पर भी ये जिंजीबर ऐड करने किया हुआ है, इसके लिए बहुत ही अच्छा काम करेगा। तो जो भी मैंने कफ सिरप यहाँ पे बताया आपको, ये आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा। कोई भी खांसी हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, इस होम्योपैथी पे ऊपर आप डिपेंड कर सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा उसके साथ फीवर नहीं है, अगर बहुत ज़्यादा सांस लेने में तकलीफ नहीं है, ऑक्सीजन डिप्लीटेशन नहीं हो रहा है, तो इन्फेक्शस कोई भी सिम्टम्स होने पर नियरेस्ट कोई भी अच्छा होम्योपैथी डॉक्टर से आप ज़रूर परामर्श कीजिए। क्योंकि मेरे चैनल पे एक वीडियो ऑलरेडी है, हाउ टू फाइंड बेस्ट होम्योपैथी डॉक्टर नियर मी, उसको ज़रूर देखिए। क्योंकि उसी वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि एक होम्योपैथी डॉक्टर का क्या क्या क्वालिटीज़ होता है, उनके पास जाने से पहले होमवर्क आप कैसे कर सकते हैं और कैसे आप उसको अप्रोच कर सकते हैं, फाइंड कैसे कर सकते हैं गूगल पे, मैंने सब वहाँ पे बताया है डिटेल्स में। या मेरे कमेंट बॉक्स में भी आप कमेंट कर सकते हैं, कोई भी कुछ भी रिगार्डिंग वीडियो एंड काप काशी या होम्योपैथी सब्जेक्ट्स के ऊपर नया क्या जानना चाहते हैं इसके ऊपर। 8617032935 मेरा व्हाट्सअप नंबर है, 8617032935। इसमें भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कुछ भी जानने के लिए कभी भी मैं हर क्वेश्चंस का आंसर देने का कोशिश करूंगा। कॉल मत कीजिएगा दोस्तों। अगर अभी तक इस वीडियो का आपको अच्छा लगा है तो अपने जितने भी फ्रेंड सर्कल है उसमें एंड सोशल मीडिया हैंडल्स पे शेयर मत जरूर कीजिए। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा दोस्तों। नमस्कार।